जो हाउ आर यू ऑल। आई होप आपको ऑल और एल साउंड वर्ड्स आपको समझ में आए होंगे और आपने उससे प्रैक्टिस भी की होगी। नेक्स्ट वी विल सी इल। द साउंड वर्ड इज इल। So try to speak with me and underline all these words like bill, fa, fill, ha, hill, ka, kill, ba, bill, pa, pill, ta, till, wa, will, cha, chill, da, drill, pa, spill, spill, still, still. Underline these two words. So try to speak with me. Bill, fill, hill, kill, bill, pill, till, will, chill, der, ill, drill, sp, sup, ill, spill, sata, ill, still। फोनिक साउंड में हम करेंगे तो हमें इजीली समझ में आएगा। तो बच्चों ये हमारे था इल। इल साउंड के कुछ वर्ड्स थे जिनको हम प्रैक्टिस करेंगे। यहाँ पे आपको दिया है पिल, पापा पिल, पिल विज टैबलेट दवाई। हा हिल, हिल विज छोटी पहाड़ी। ठीक है बच्चों, तो इसको हम ध्यान से याद करेंगे, रिवाइज करेंगे और स्पीकिंग प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है बच्चों, तो आज यहीं तक। आई होप आपको समझ में आया होगा। कोई भी क्वेरी या डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, शेयर लाइक भी ज़रूर कीजिएगा और जो साइड में बेल आइकन है उसको दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, सो दैट आपको नए नए नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे और नए नए वीडियोस सबसे पहले आपको मिल जाएंगे। थैंक यू सो मच। बाय बाय।